नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक और नए ब्लॉग में। मैं सोनू चार पहुंच चुका हूं स्टेडियम। तो अभी यहां से लेंगे पेड़ और फिर चलते हैं पेड़ लगाने के लिए। अभी दिखाते हैं आपको। बस करो साहब, ये हैं पेड़, ये रखे हुए। इनकी भी देखभाल करनी पड़ती है प्रॉपर तरीके से। अपने अस्त्र शस्त्र सब यहीं रखे हैं। ये हमारा अस्त्र, सब कुछ स्टेडियम में उपलब्ध है। दोस्तों अभी पेड़ लेते हैं, पेड़ लेने के बाद फिर चलते हैं और मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद। जहाँ पेड़ लगाएंगे वहीं मिलेंगे आपसे। तो दोस्तों अभी पेड़ लगा के हो चुके हैं फ्री और अभी निकलते हैं घर की तरफ। क्या कहते हो भाई? कहते हो क्या? चलो घर की तरफ जाना है तो जाना, ये समय कहना क्या है तुम्हें? बस तो अपने अस्त्र शस्त्र उठाओ, ये अस्त्र शस्त्र उठाने हैं भाई। ये बाइक रेडी करो, चलो फिर चलो। हाँ तो चलते हैं भाई। ये अपनी बाल्टी और शस्त्र साथ में रखते हैं भाई। क्या करें, कहीं पानी की भी ज़रूरत पड़ सकती है, लेकिन अभी तो बारिश इतनी मेहरबान है कि पानी की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही है। और पेड़ तंदुरुस्त खड़े हुए हैं। पेड़ भी आपको दिखाएं, देखो ये पेड़ देखो कैसे तंदुरुस्त है, हिल रहा है बिल्कुल, कहते हैं जिसको। क्या भाई? यस, बाइक नहीं चल रही है? नहीं चल रही बाइक, चल रही है। चलो तो दोस्तों अभी चलते हैं और फिर मिलते हैं। हेलो दोस्तों, तो अभी पहुंच चुके हैं मिनी फॉरेस्ट, मिनी स्टेडियम में। अभी यहाँ थोड़ी सी देख रेख होगी। देख रेख क्या, ये दो हवाबाज बैठे हुए हैं, हमारे हवाबाज दोस्त हैं ये दोनों। इनको ज़रा जूम करके दिखा दें आपको। ये दोनों, एक तो पुलिस में है ये, एक उसमें 509 में। दोनों हवाबाज हैं, कुछ करते धरते हैं नहीं, बस सरकार को पागल बना रहे हैं और कुछ नहीं है। तो अभी इधर देखो, दोबारा से खरपतवार इतना हो गया। अब दीमक की दवा दी उस दिन दीमक की दवा देने के बाद नई नई पत्तियां निकल रही हैं, कुछ होश में आने लगा है पेड़। लेकिन फिर देखो ये क्या हो रहा है, ये फिर से ये बेलें फिर से चढ़ने लगी हैं। देखो पेड़ों पर कितना अच्छा है, देखो पेड़ ये चढ़ने लगी हैं फिर से। एक बार दवा दे दी, उससे नष्ट हो गया, लेकिन फिर दोबारा से ये बेल स्टार्ट हो गई है उगने। सबसे मेन बात ये है, पेड़ बहुत बड़े बड़े हैं और इनमें चमक भी आ रही है। ये नीम का पेड़ देखो, और ये क्या हो रहा है। क्या चमक आ रही है। तो ये नीचे देखो, दीमक की दवा अभी तो रह गई है, जो दवा डाली थी दीमक की। हल्का सा बारिश का पानी पड़ा है, उससे घुली है, घुल घुल के थोड़ा सा नीचे जड़ों में पहुंची है, और उसी से इसकी चमक वापस आ गई है। और ये चमक देख सकते हो आप। इधर सारे पेड़ हैं और सब में देखो दीमक किस प्रकार से, देखो ये दवा दी थी तो घास मरी है। घास में देखो ये दीमक है, ये दीमक है, और ये दीमक इसमें यहीं से पेड़ों में पहुंच रही है। देखो ये पेड़ खड़ा हुआ है, ये पेड़ खड़ा हुआ है यहाँ, ये दीमक यहीं से पहुंच रही है। अब इसमें पूरे में छिड़काव करना पड़ेगा, दवा देनी पड़ेगी अच्छी तरीके से। बस मेरी मेहनत सफल हो जाएगी अगर ये मिनी फॉरेस्ट सफल हुआ तो। और ये मिनी फॉरेस्ट जैसे ही सफल होगा, समझना मेरी मेहनत सफल हो गई, और आप लोगों का सपोर्ट और जो प्यार आपने दिखाया है वो सब सफल हो गया। बस ये मिनी फॉरेस्ट सफल हो जाए। बहुत ज़्यादा खरपतवार है, बहुत ज़्यादा वनस्पतियाँ हैं। देखो पेड़ क्या करे बताओ,
कुछ नहीं कर सकता है, और आए दिन ये बढ़ता ही जा रहा है। निकाले हैं तो अच्छी सांस भी ले रहे हैं। इधर देखो, इनमें दवा डाल के गया हूँ, दीमक खा रही है इनको, देखो। ठीक है, तो दोस्तों करते हैं छोटा मोटा कुछ काम इसमें, और कुछ काम करने के बाद फिर आपसे बाद में मुलाकात करेंगे। मिलते हैं आपसे कल के एक और नए ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।